गाइस क्रेजी एक्स-वाई-जेड और उनके टीम को गाइस एक बहुत ही पुराने जीप मिला। मैं बता दूं कि गाइस ये जीप तकरीबन गाइस 30 साल पुराना एक कमांडर जीप है, जिसे गाइस क्रेजी एक्स-वाई-जेड और उनके टीम ने कुछ इस तरह से रिस्टोर किया जो कि गाइस जीप देखने पे एकदम नए जैसा लगने लगा। अगर आप सब भी उस जीप को देखना चाहते हो तो गाइस आप सबसे केवल मेरा एक ही रिक्वेस्ट है यार, आप सब में से बहुत सारे ऐसे बंदे जो कि गाइस वीडियो को तो देखते हैं पर अभी तक गाइस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सो गाइस जल्दी से गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को भी जरूर लाइक कर दीजिएगा। भाई वो चमचमाती हुई एकदम नई गाड़ी लग रही है, क्योंकि जो पूरी गाड़ी है इसके ऊपर काम किया गया गाइस। इसको पुरानी से नई बनाने में हमने कोई भी कसर नहीं